ओम सूर्याय नमः श्री सूर्यनारायण भगवान के द्वादश नामों का श्रवण करें इनको श्रवण करने से सूर्यनारायण प्रसन्न होते हैं और यश कृति लाभ एवं राजकीय क्षेत्र से सफलता मिलती है तो आइए ओ य नमः ॐ मित्राय नमः ॐ रवये नमः ॐ भानवे नमः ॐ खगाय नमः ष्णे नमः हिरण्यगर्भाय नमः ॐ मारिचाय नमः ॐ आदित्याय नमः ॐ सावित्रे नमः ॐ अर्काय नमः ॐ भास्कराय नमः